टॉप 10 होम रेमेडीज फॉर कफ। गार्लिक गले के इन्फेक्शन में फायदेमंद, ये नेचुरल एंटीमाइक्रोबियल है। पाइनएप्पल जूस कफ कम करता है, गले को आराम देता है। टर्मरिक हल्दी दूध, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, सूजन और सूखी खांसी में आराम देता है। हर्बल टीज गले को शांत करे, जलन कम करे। सॉल्ट वाटर गार्गल यानी कि नमक के पानी के गरारे कफ को साफ करता है और बैक्टीरिया को खत्म करता है। जिंजर यानी अदरक कफ को कम करती है, गले में सूजन को घटाती है। ह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं जिससे कि हवा में नमी बढ़े और गले में सूखापन से बचाव हो। स्टीम इनहेलेशन यानी गर्म पानी की भाप बलगम ढीला करे और नाक को आराम दे। हाइड्रेशन वार्म फ्लूइड्स यानी कि गुनगुने पानी पिए जिससे कि थ्रोट में नमी रहे और जल्दी ठीक होने में मदद मिले। और सबसे इम्पोर्टेंट, शहद गले को आराम दे और खांसी को प्राकृतिक रूप से कम करे। इन सब चीज़ों के बावजूद अगर फिर भी खांसी रह रही है लंबे समय से, तो अपने डॉक्टर की सलाह लें।